नमस्कार मु प्रोफेसर डाक्टर श्रीकांत धर आपको स्वागत करुच्ची। बर्तमान देखा प्रति घरे कहीं ना कहीं खास समस्या पीड़ित रोचंती इटा देखा लोक मान बहुत दिन धरी खास रोचे। आम आगु भी देखी सीजन चेंजेस बेलू शीत दिन बेलू बहुत लोक अफेक्टेड होती स्पेशली जो मान आजमा सीओपीडी जो मान श्वास जनित समस्या अच्छी कि एलर्जी अच्छी से बेसी अफेक्टेड हुए। छोट छुआ गर्भवती महिला तथा जो मान रोग प्रतिरोधक शक्ति कम अच्छी से गुरुतर हमार संभावना थाए। तेणु आम से सचेतन रहा। आम जाचे आमर जो एनवायरमेंटल चेंजेस होची जिते सहरांचल अच्छी जमती कि दिल्ली कहतु आम भुवनेश्वर कहतु आम एयर क्वालिटी इंडेक्स धीरे धीरे बढ़ुची। धुआं धूलिकणा तथा कहतु कि आर्द्रतार अधिक हवा जो आमर से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर जो रिएक्शन कर जो एलर्जी होची बहुत समय खास होता है जोटा कि एलर्जी कफ कही मुख्यतः एगुड़िक ब्रोंकोस्पाज्म माने आजमा भाया फीचर्स है लोक मान बेसी खास होता है। तेणु बेले बेले से इनहेलर देवाक दरकार पड़ पाए। बहुत समय एवं देखा जे इन्फेक्शन जोटा कि भूताणु जनित इन्फेक्शन जमी इन्फ्लुएंजा रेस्पिरेटरी सिंसिटियल भाइरस जमी आगु कोविड होता एमती अन्य प्रकार भूताणु जनित समस्या अच्छी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हुए। परवर्ती पर्यायर बहुत दिन धरी यही खास गुड़िक परसिस्टेंट रुए जमी आप जानते कोविड ठीक से होता। बर्तमान भूताणु जनित समस्या एमती होती जिते जलवायु जनित परिवर्तन हेले जो मान एलर्जी थी बहुत दिन धरी खास रहिबार संभावना थाए। तेणु डाक्तर को परामर्श नियंतु। खास जदि परसिस्टेंट रोची ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक खातु नहीं कारण यह एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस सृष्टि करिवो एवं या पे एंटीबायोटिक दरकार ही नहीं। डाक्तर जदि आपको परामर्श दउछन्ती ब्रोंकोडायलेटर किंवा इनहेलर जरूरी पड़ुची ताले ताकु मध्य व्यवहार करंतु। घरोई चिकित्सा करंतु। धुआं धूली ठारी दूरे रहंतु। मास्क पिंधंतु। बाहर को जो माने संवेदनशील अछंती N95 मास्क पिंधंतु। प्रतिदिन गଳାର आपण केयर नियंतु। गार्गलिंग करंतु। मुंड बेसी धोंतु नहीं। जो मान को ठंडा कि एलर्जी अच्छी से माने कान घोड़े शुंतु। जो वस्त्र गुड़िक रात घोड़ाऊँ खरारे सुखंतु। घरे जदि कॉकरोच अच्छी धुआं धूली अच्छी सफा करंतु। घरर परिवेश और बाहर परिवेश आपको सबुज रखापी गछ लगातु एवं आमर जलवायु परिवर्तन कि जलवायु प्रदूषण को केंद्र रोकवा समस्ते प्रयास करने दरकार अच्छी। ता सहित इन्फेक्शन को चेकअप करने जो सब वैक्सीन अच्छी जमी इन्फ्लुएंजा वैक्सीन जो मैंने संवेदनशील अच्छा डायबिटीज रोगी आजमा रोगी सीओपीडी रोगी हार्टर प्रोब्लेम थी से वैक्सीन नवा जरूरी अच्छी। जदि वैक्सीन नेले आपको तार प्रोटेक्शन मिल खास जदि परसिस्टेंट रोचे डाक्तर परामर्श नियंतु एवं घरोई चिकित्सा जमी आम इम्यूनिटी बढ़ाई जिते सब आम घरोई चिकित्सा अच्छी आप व्यवहार करेंगे। तेणु आम सतर्क रहा। आमर जलवायु जो एयर क्वालिटी इंडेक्स बढ़ाई आम जिते इलेक्ट्रिक व्हीकल कथा कहतु कि जिते प्रदूषण मुक्त आम एनवायरमेंट रहा समस्ते प्रयास करने दरकार। धन्यवाद।